जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अहमद, आईआईटी का प्रिंसिपल, अहमद कंप्यूटर टाउन का। तो आज ये हमारा स्टूडेंट है, इसको हमने रेडी किया है। ये स्टूडेंट आपको पर मिनट 16 वर्ड्स लिख के दिखाएगा, मतलब कि 1 मिनट में 60 वर्ड। तो माशाल्लाह इसकी एज बहुत छोटी है। तो लेट्स सी कि ये कैसे टाइप करता है। कैमरा इसकी तरफ ले आए जी, स्टार्ट। ये आप देख सकते हैं, ये बच्चा है, ये देखिए। इसको हमने रेडी किया है टाइपिंग के हवाले से। ये खुद बैठ के रेडी हुआ है और अभी इसने जो है 1 मिनट से कम टाइम में, आप देख सकते हैं ये सामने है, दिखा रही, ये 68 सेकंड में जो है 58 सेकंड में इसने 65 वर्ड लिख लिए। तो ये इसका एक्सीलेंट आ गया है और इसके जो गोल है 90% ओके है।